हम फ्रिज का यूज़ बहुत लंबे टाइम से कर रहे हैं, पर क्या आपने ये बात नोटिस की कि जो फ्रिज होते हैं उसमें फ्रीजर ऊपर की तरफ ही क्यों होता है? क्या कारण है सभी फ्रिज में फ्रीजर ऊपर की तरफ होने का? तो आइए जानते हैं। अकॉर्डिंग टू साइंस, गर्म हवा हल्की होने की वजह से ऊपर की तरफ जाती है और जो ठंडी हवा होती है वो हैवी होने की वजह से नीचे की तरफ आती है। तो बस जो फ्रिज होता है उसे ऑन करते ही जो फ्रीजर के सामने की आसपास की जो हवा होती है वो ठंडी होकर नीचे की तरफ आती है, और जो नीचे की हवा होती है वो वापस ऊपर जाती है और ठंडी होकर फिर से नीचे की तरफ आती है। और ये प्रोसेस बार बार फ्रिज में चलता रहता है और इसीलिए फ्रीजर को फ्रिज में ऊपर की तरफ लगाया जाता है। तो कैसा लगा आपको ये जानकर कमेंट करके ज़रूर बताइए।